क्या तुमने कभी सोचा है कि आखिर ये तोता इंसानों की तरह कैसे बोल लेता है? तो देखो, हमारे गले में एक लारिंक्स नाम का पार्ट होता है जिसमें से हवा निकलती है और उस हवा को कंट्रोल करती है उसके ऊपर लगी हुई मसल, और फिर हमारी जीभ और होंठ उस हवा यानी कि आवाज को शेप देते हैं और हम जो चाहे वो बोल पाते हैं। तोते के गले में भी सिरिंक्स नाम का ऐसा ही पार्ट होता है जो हवा को कंट्रोल करता है, और तोते की जीभ भी दूसरे पक्षियों के मुकाबले ज्यादा फ्लेक्सिबल होती है जिससे वो आवाज को शेप दे पाता है। इसी के साथ ही तोते के दिमाग में सॉन्ग सिस्टम नाम का पार्ट बहुत ही डेवलप होता है जिसकी वजह से ये सामने वाले की नकल कर पाता